रन प्रति ओवर बनाएंगे तो 343 रहेगा। लेकिन अच्छा है किरण भाई, इरफान क्या स्कोर देखते हैं और अच्छी रणनीति भी है। जिस अंदाज से पांड्या जो है वो एकदम पीछे खड़े हो रहे हैं और रिचर्ड स्टार्क के खिलाफ जब शॉट मारा था तो ऑफ स्टंप पे शफल कर गए थे विराट कोहली। तो अच्छी रणनीति के साथ बल्लेबाजी कर रहा है और ये हार्दिक पांड्या ने, मुझे लगता है किरण भाई आप शायद बेहतर बता पाएंगे, कुछ समय जो बिताया मुंबई इंडियंस सचिन तेंदुलकर के साथ, अंतिम ओवर में किस अंदाज से बल्लेबाजी करनी है, ये रणनीति उनकी कि क्रीज के अंदर खड़े होकर बल्लेबाजी करें। बहुत मेहनत करते हैं और हर साल कुछ नया लेके आते हैं और कोशिश करते हैं कि ये शॉट्स मारे। तो इसका जो बारी मुझे मैंने के आपके सामने बहुत ही जल्दी बारी थी। ऐसे शॉट्स देखने मिले, ये वर्ल्ड क्लास शॉट्स देखने मिले। बिल्कुल अच्छी साझेदारी यहाँ पर विराट की और हार्दिक की। वही उम्मीद करेंगे कि एक अच्छी पारी इंडिया की